क्या आपको भी भूख लगने पर कभी पेट से गरगर साउंड सुनाई दिया है? चलिए जानते हैं इसके पीछे की साइंस क्या है। हमारे स्टमक में डाइजेशन के लिए एक स्ट्रॉन्ग एसिड और कुछ डाइजेस्टिव जूसेस बनते हैं। जब पेट हमारा खाली रहता है तो स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन अपनी मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करके मूव कराते हैं। इस मूवमेंट को हम कहते हैं पेरिस्टालसिस मूवमेंट, और इसी मूवमेंट की वजह से स्टमक के अंदर प्रेजेंट हवा और डाइजेस्टिव जूसेस हिलते हैं, जिनकी वजह से हमें ग्रोलिंग और रंबलिंग साउंड सुनाई देता है। तो अगली बार जब आपका पेट ग्रोल करे तो आप समझ जाएं कि आपके स्टमक ने आपको लंच ब्रेक की रिमाइंडर भेज दी है। ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए आप हमारे पेज साइंस मैग्नीफाइड को फॉलो करें।